हेलो भाई, क्या है? दिमाग खराब है? जाए जाए फिर वही काम कर रहे हो, लगाऊंगा आपको एक। मैं अपनी साइड पे जा रहा हूँ। यार तू कहीं महक मलिक का स्टूडेंट तो नहीं है? नहीं। आपको इतना सारा रास्ता दिया है, नहीं कर रहे हो। फिर आज हम करने वाले हैं बहुत ही कमाल का प्रैंक। रुमाल देकर समझ तो आ ही गई होगी। आज मैं अपना फ्लू साफ करूँगा लोगों के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं वीडियो के एंड में। अल्लाह हाफिज़। उफ, एक ही रुमाल था, ये भी गंदा हो गया। ये क्या है? कुछ भी नहीं है। क्या है? क्या किया है? क्या किया है? कहाँ जाऊँ? बात कैसे कर रहे हो? ऐसे ऐसे किसी उंगली किसी दिखा रहे हो? करना खा दास्ता ना जा नहीं जानता। हेलो भाई, क्या है? दिमाग खराब है? क्या हुआ है? क्या होगा? ये ना क्यों साफ किया मेरे साथ? कहाँ ना साफ किया? ये देख, यहाँ साफ किया। अच्छा इधर भी कर देता हूँ। हेलो, क्या है? दिमाग ठीक है आपका? डिज़ाइन बना दिए, दोनों साइड पे साफ कर दिया। यार ये इधर है, ये देखिए, ये कौन सा डिजाइन हुआ? दिमाग खराब है आपका? क्या मेंटल हुआ? हो? क्या हुआ है आपको? नहीं मेंटल तो नहीं हूँ मैं। तो क्या वजह क्या बनी आपको सामने ठीक हो जाए। नाक साफ किया, क्या हो गया? नाक अपने इधर साफ कर लें। एक ही रुमाल है, गंदा ऐसे करना साफ कर लें। है? एक ही रुमाल है, गंदा करना तो है? शर्ट साफ कर लें अपनी से, उतार लें शर्ट को। शर्ट भी नहीं है, मैंने अभी ब्रांड से ली है। अल्लाह के बंदे, ये कमीज़ दे दे। कमीज़ साफ कर लेता हूँ। तमीज नहीं है क्या? नहीं है, साइड बड़ी बात है यार तेरी। ऊंची क्यों बोल रहा है? कमाल वाली बात है यार ऊंची तेरी। क्यों बोल रहा है? क्या कमाल वाली बात है? बंदा ही चप्पल वही लग रहा है मुझे तो। क्या है? क्या है? जुत्ती क्यों मारी है भाई? भी बाबा जुत्ती क्यों मारी है? जुत्ती क्यों मारी है? की था पेशाब की था नक्शा का तुटिया में है कि जुत्ती क्यों मारी है? क्या कर दिया? क्या साफ कर ये दिया? आपने क्या कर दिया? पढ़े लिखे हैं माशाल्लाह। क्या कर दिया है? ये आपने क्या लगा दिया? मैं पेशाब कर दिया? और ये साफ करें आप? ये मैं साफ करूं? और कौन करेगा? ये ले, ये ले। ये आप क्या करें भाई? आप पागल तो नहीं है? क्या पागल? मारूंगा आपको ऐसे। क्यों मारेंगे आप? नहीं नहीं, आपने ये क्यों किया? आपने क्या मसला है आपको? बात में भाई, ये आपने ऐसे नहीं करना चाहिए था। कैसे करना चाहिए था मुझे? आपने सीधा जाना था, पढ़े लिखे हैं आप, ये कैसे? मैं सीधा कैसे जाऊं? मुझे सीधा जाना आता ही नहीं है। हेलो भाईजान, तमीज नहीं है आपको? क्या है? जाहिल इंसान हो यार। क्या हुआ? क्या है? नहीं, ये ऐसे कोई फेंकता है? कैसे फेंकता है? नहीं, आपको कोई शर्म हया नहीं है? नहीं, कोई क्या- बंदा खड़ा है, दोस्तों के साथ बात कर रहे हैं, ऐसे करते हैं? नहीं है। क्या तमीज़ करूं मैं? आप बहुत खूबसूरत नजर आ रहे हैं, इंसान है। क्या अरे करूं? बदतमीजी कर रहे हैं भाई, क्या मसला है? यार फ्लू हुआ है मुझे। ब्लू है तो क्या ब्लू करूं? है तो हमारे और यहाँ पकड़िए, कपड़ा ले, ये ले, इससे क्या है? कपड़ा पकड़ लेता हूँ। मारूंगा आपको मुंह पे। तो मैं चावल हूँ, गाली को दे रहा है? गाली को तूने तमीज की है मेरे साथ? क्या किया बदतमीजी कर रहा है तो मेरे हाँ साथ? मैं करूँगा। ये लो, करना जो कर लो, करूँगा मैं। क्यों बदतमीजी कर रहे हो यार? मतलब तुम्हें तमीज नहीं है? मीडिया ऐसे आके मतलब लोगों में तंग कर रहे हैं मुझे। आप तंग भी हो रहे हैं? क्या हुआ है? इधर तो आओ, इधर तो आओ, इधर आओ। मेरी गाल ना जवाब है, जुत्ती क्यों मारी है? नाक के साथ पीता है? कितने नक साफ पीता मैं? बात है मेरा रुमाल में जो मर्जी करा। तो परे छोड़ छड़ दी के खड़ी है वो हवा ना तड़ते आ गया। हवा ना वो परे सब उधर ही है, तूफान चल परे कितना आना थी हवा ना? उधर छोड़ रहा है ना। जुत्ती क्यों मारी तुम? साले कपड़े खराब कर रहे कितने कपड़े खराब है? मैं फिर करांगा। हेलो, है कितना? मैं फिर करांगा। हेलो, क्या यार से रखा है? अब कितनी रास्ता दिया है आपको? कितनी जगह? मैं अपनी साइड पे जा रहा हूँ। यार तू कहीं महक मलिक का स्टूडेंट तो नहीं है? नहीं। आपको इतना सारा रास्ता दिया है, महक नहीं कर रहे हो। ऐसे बात करते होते हैं, बात भी नहीं करनी आती। क्या है? मैं सही कह रहा हूँ भाई, आप ये गलत कह रहे हैं भाई, वो बात नहीं है। मैं अपनी जगह पे, आपने एक जगह पे किया, दूसरी जगह पे मैंने वही साफ करने को कहा आपको। मैंने एक जगह पे किया है। ठुमका दिखा रहे हो? दिखाएं ठुमका थोड़ा सा। ठुमका है मेरा ये, मैं आपको इस तरह कह रहा हूँ। आप ऐसे भी कर रहे हो? काम मैंने किया यार, आप तो मजाक उड़ा रहे हो हमारा।
मैं आपका मजाक थोड़ी बना रहा हूँ। आप ऐसा नहीं कर रहे। नहीं नहीं भाई ऐसे तो नहीं कर रहे हम। मैं आपकी साइड से जा रहे थे और आपने आप अपनी साइड पे जा रहे, मैं अपनी साइड पे जा रहा था, मैंने बस जस्ट ऐसे किया है और ऐसे कर दिया है। भाई ये आप क्या करे जा रहे हैं भाई? क्या कह जा रहा हूँ मैं? ऐसे आप तो बदतमीजी करे जा रहे हैं भाई। ये तो ये बदतमीजी होती है? और क्या। अच्छा मुझे पता ही नहीं यार, ये बदतमीजी भी होती है। और क्या भाई। और क्या यार। भाई अपना काम करें जाए, हमें भी अपना काम करूँ डिस्टर्ब अपना। मत करें भाई। आप डिस्टर्ब हो रहे हैं। जी जी बिल्कुल हो रहे हैं। जा रहा हूँ, जाए जाए। शुक्रिया। फिर वही काम कर रहे हैं, मैं लगाऊंगा आपको एक, बता भी रहा हूँ। क्यों लगाओगे? क्यों लगाओगे? इतना गुस्सा कर रहे हो। नेक्स्ट टाइम नहीं करना ये। नेक्स्ट टाइम नहीं करता, अभी कर लूँ? अभी कर लूँ? बस जाएं अपना काम। कहाँ जाऊँ? अपना काम करें, जिस काम से आए उस काम में जाएं। किस काम पे जाऊँ? मैं तो कोई काम भी नहीं करता। फजूल में दिमाग चाट नहीं कर। यार इतना सर्दी है, नहीं सर्दी आई, नज़ला हो गया। सर्दी आई है, ये है ना, हमारे कपड़ों से क्यों साफ कर रहे हैं आप? ये एक ही तो है मेरे पास, ये भी गंदा कर लूँ मैं? कर लें आप गंदा, हमारे आप दे दें, आप दे हमने दें। पहने हुए ये गंदे कर दे, इसको गंदा नहीं करना। इसको आपने। गंदा नहीं करना। अजीब बात गुस्सा है तो भाई। ऐसे कर रहे हो जैसे पता नहीं क्या हो गया। इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ मौलवी साहब, आप भी आ जाओ। और इधर तो आओ, परे कहाँ हो जाऊँ? कोरोना वायरस हो जाने। और नहीं भाई इधर तो आ जा। ठुमका परे के मार लगाते हो, ये ऐसे ऐसे वाला। नहीं भाई ऐसे तो नहीं करे आपने। कैसे ऐसे नहीं किया आपने? नहीं किया भाई। अभी अभी किया, देखो करो करो। मैंने ऐसे और ऐसे किया था बस। ऐसे और ऐसे, ये क्या होता है भाई ये आप किस तरह बात कर अच्छा रहे हैं? ऐसे दिमाग खराब कर रहे अच्छा हो। यार, सॉरी माइंड नहीं करना। यहाँ आ जा। अच्छा वो देखो सामने, वो हमने कैमरा लगाया, छोटा सा प्रैंक कर रहे थे आपके साथ। क्या हुआ है? शर्मा क्यों रहे हो? मैं तेरी मशूक थोड़ी हूँ, शर्मा कोई रहे हो। बात नहीं, कोई बात नहीं।